पुश अप्स का एक अलग वेरिएशन जिसको टाइप पॉसिबल होता है उसे ट्राई करेंगे। तो चलिए देखते हैं कितना रेप्स लगा पाते हैं। और इससे पूरा आपका शोल्डर जो है वो इसका स्ट्रेंथ बढ़ेगा और पूरा मसल ट्रेन होगा। ये देखते हैं, इसे आप लोग जरूर एक बार ट्राई करें और कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कितने रेप्स लगेंगे। ये नॉर्मल पोजीशन में बॉडी की पोजीशन को देख सकते हैं। ये स्टार्ट करते हैं। इसे करने के लिए सबसे पहले इस पोजीशन में आना है और फिर बारी बारी से हैंड को इस पोजीशन में लाना है और चेस्ट को ज़मीन से सटाने का प्रयास करना है। आप लोग इसे ज़रूर ट्राई कीजिए और इसे ट्राई करने से आप लोग को कुछ ही दिनों में बहुत ज़्यादा चेंजेस देखने को मिलेंगे। मसल एकदम ट्रेंड हो जाएगा और मसल में थोड़ा कड़ापन टाइप के आ जाता है वो आ जाएगा। आप लोग इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। और अगर आप लोग को हमारा मेहनत पसंद आ रहा है, हमारा मेहनत दिखाई दे रहा है, तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, आईडी को फॉलो ज़रूर कीजिए और वीडियो को लाइक शेयर कीजिए और इसे रिपोस्ट ज़रूर कीजिए। इसी तरह के अन्य वीडियोस के लिए भी हमारे साथ बने रहें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक तुरंत पहुंच सके। और इसी तरह के बहुत सारे वीडियोस इस चैनल पर अपलोड होते रहेंगे। इसके बाद के बॉडी कंडीशन को देख सकते हैं, पूरा मसल एकदम टाइट हो गया है, पूरा ये थोड़ा कट्स टाइप का दिखने लगा है।